हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम एंड व्लॉग। उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। तो भाई आज का व्लॉग फिर दोबारा स्टार्ट हो गया। थोड़ी सी ब्रेक ले ली थी हमने, तो अभी दोबारा हमने व्लॉग स्टार्ट कर लिया। तो अब हम जा रहे हैं जी अपने दोस्त का लैपटॉप सी करवाने खान प्लाजा। तो आज का हमारा सीन ये है कि भाई आज हमने अपनी तीनों गाड़ियाँ लेके आएंगे, उसको ज़रा धोएंगे, उसको वॉश करेंगे। आज हम कार वॉश करेंगे अपनी तीनों गाड़ियों का और आपको ज़रूर दिखाएंगे। अभी सब जा रहे हैं, अभी थोड़ा बहुत खान प्लाजा तरफ। क्या हाल है आपके, ठीक हो? हाँ ठीक हो, लैपटॉप ख़राब हो गया है। ओए होए, काम अटक गया होगा आपको सारे हैं। ये बताओ क्या करना है आज के सीन, कैसे कैसे करना है? बकरे हमारे साथ है भाई, बाकी हमारे साथ दोस्त अपने अपने काम पर गए हैं। वो मैं रात को मिलेंगे, रात तक व्लॉग कंटिन्यू रहा तो इंशाल्लाह हमसे मुलाकात कराएंगे। अगर नहीं रहा तो फिर आज की किस्मत। तो बाकी हम लेकिन आपके लिए व्लॉग हम बना रहे हैं, तो मसला कोई नहीं है। बाकी दोस्तों की कमी हम आपको महसूस होने नहीं देंगे, फन करेंगे, मज़ा करेंगे और आपको साथ साथ दिखाएंगे। चलते हैं जी अपने डेस्टिनेशन की तरफ। 2000 years later अंदर आने की लेटा हूँ बाइक पे, ध्यान कर, सारा दौर मेरे घोड़े पे आया। ये देखो एक बार वहाँ देखो जिम्मेदार कौन, हमजा को दिखा, जिम्मेदार कौन इसका? लाइक बाबा बहन चोद है। प्यारी समझ गई। समझ रहे हो, समझ रहे हो आप? later. कौन? मेरा घोड़ा स्लिप होता था अभी। भाई बहन ने बड़ी हिम्मत की है हमारे साथ। बात को भी इल्हाम नहीं होगा। प्राइडर 5 शुक्रिया भाई आपका। प्राइडर 5 चलो क्या ब्लॉग करना पड़ता है ब्रो। मेरे सज्जे घोड़े पे बैठे। चलो ओके। बस हो जाए। हमारी मदद मसूद पहुंचने वाली है सन। इसलिए कहते हैं मदद मसूद तक पहुंचना। मेरे घोड़े पे तो बैठा है। हाँ में गाड़ी धुल गई है। आखिरी रह गई है, वो ये धुल गई है, वो क्या भी धुल गई है। अच्छा वो धुल गई है, आखिरी रह गई है। हमारी क्या भी धुल गई है ब्रो। और ये दूसरी गोरिया में तीसरी गाड़ी है हमारी धुल रही है। भाई दो रहे। हाँ अब्दुल्ला भाई बड़े देर से आए हो आप यार। वो खड़ी है हमारी रानी, आए बोल दिया मैंने उसको। कमाल करते हो यार आप। क्या भाई थोड़ा मसरूफ था आपका यार। घंटा में रुका तुम। यहाँ पता था भाई ने पढ़ाई भी करनी होती है यार साथ साथ। पता नहीं आपको बिल पर फुल लगवानी है पढ़ने के बाद। भैया हमारा सिस्टम था पूरा। वो भाई थक के जा रहा है मोटू भाई। क्या कह रहा है, पढ़ाई करनी है? हाँ कल टेस्ट में तेरे नंबर 11 आया, तू पढ़ाई करेगा? आउट ऑफ कितनी? 12 आउट ऑफ 11। अच्छा नंबर नहीं करना नंबर है भैया। हमारे वैसे नहीं भाई हैं। नहीं भैया हमारा व्लॉग है जी, व्लॉग बना रहे हैं हम यूट्यूब पे। कुछ कहना चाहोगे आप? आई लव यू। हाय आई लव यू टू। कैप्टन दिया मेरे सनी भाई का चैनल टिकटॉक पे अकाउंट है बड़ा जी, सनी बाबा के नाम से।
170 वो गार्डन धोने जी हमारी एक दो वो खड़ी हैं, एक वो खड़ी है जी सामने खड़ी है, देख रहे हो जी गाइस। तो यहीं पे व्लॉग लैंड करते हैं। तो उम्मीद है कि आप सबको ये व्लॉग हमारा बहुत बहुत पसंद आया होगा और इसमें बहुत मज़ा किया आपके सामने है। बाकी इंशाल्लाह मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग के साथ, इंशाल्लाह ज़रूर रहिएगा। और रबी लेवल, हाँ रबी लेवल आ रही है। तो हमने कल अपना ना वो लगाते होते झंडा लगाते होते हैं ना बड़ा सा चौक के ऊपर, तो वो भी कल आपको आपके साथ चलेंगे, आपको फोन दिखाएंगे कैसे करते हैं। बाकी उम्मीद है कि आप यहाँ तक आज का ब्लॉग बहुत बहुत पसंद आएगा, क्योंकि इस से बहुत मेहनत की आप सबने। और बाकी एक दो काम इस ब्लॉग में करने चले कि वो नहीं हो सके, टाइम बहुत शॉर्ट था। तो उम्मीद है कि इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट में बहुत मज़ा आएगा। तो तब तक के लिए इस ब्लॉग को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपने भाई को दुआ में याद रखें।